तो ईद के मुर्ग मुसल्लम खा खा के बोर होने के बाद आज सोचा कि सब्ज़ी बनाए। तो सब्ज़ी फ्रिज में रखी हुई थी, तुरई, थोड़ी सी लौकी, आलू भी था और मटर भी थे। तो हमने यहाँ ऑयल डाला कढ़ाई के अंदर और लहसुन को कड़कड़ा के लाल कर लिया। उसमें प्याज डाली, हरी मिर्च डाली, टमाटर डाले और फिर नमक, मिर्च और हल्दी हमने इसके अंदर ऐड किया और उसके बाद इसको थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें सब्ज़ियाँ मिला दी और बहुत ही लज़ीज़ सी तुरई की सब्ज़ी रेडी हो गई। और थोड़ा सा पानी डाला क्योंकि आलू को गलाना है। रोटी बनाई और एंजॉय